चलिए आज करने जा रहे हैं अनबॉक्स। देखते हैं इसकी खूबियाँ क्या क्या हैं। चलिए इसका डिब्बा निकालते हैं और सबसे पहले देखते हैं एप्पल का लोगो। और ये काफ़ी समथिंग 2 लाख के आसपास का पीसी आता है और इसकी 16 GB रैम 1 TB हार्ड के साथ आता है और काफ़ी अच्छा दिखता है। और इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर हैं। और वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को